الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگوں اور عزیز دوستو, اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے کچھ ایسی باتیں کہلوا دے جو میرے اور آپ سب کے حق میں فائدہ مند ثابت ہو, اور کہی سنی باتوں پر اللہ رب العزت ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آج تراویح میں انشاءاللہ پانچ پارے مکمل ہو جائیں گے. سورہ نساء کی ابتدا سے پڑھا جائے گا. میں نے ابھی جو آیت پاک پڑھی ہے وہ آیت پاک ہے جو نکاح کے خطبے میں پڑھی جاتی ہے. اس آیت پاک کا نکاح کے خطبے میں پڑھنا مسنون ہے, سنت نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی. بہت زبردست اس آیت پاک میں اللہ تعالیٰ نے مضمون کو بیان کیا گیا ہے. فرماتے ہیں یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ, اے لوگو ڈرو اس رب سے جس نے تم کو پیدا کیا ہے, اور پیدا بھی کیا سا, خلقکم من نفس واحدہ, ایک جان سے تمہیں پیدا کیا. وخلق منہا زوجہا, اور اسی سے اس کی بیوی کو بھی پیدا کیا. وبث منہما رجالا کثیرا ونساء, اور بہت سے مرد اور عورتوں کو پھیلایا زمین میں. پھر آگے فرما رہے ہیں ڈرو اللہ سے جس کا نام لے کر, جس کا واسطہ دے کر تم سوال کرتے ہو آپس میں ایک دوسرے سے. والارحام, اور ڈرو اس اللہ سے رشتہ داری کے معاملے میں. ان اللہ کان علیکم رقیبا, تحقیق کہ وہ اللہ تمہارے اوپر نگہبان اور نگراں ہے. دیکھیے آیت کے ترجمے سے اندازہ لگایا کہ کس قدر اہم مضمون کو بیان کیا. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے جو ڈرنے کا, اللہ کی نافرمانی سے بچنے سے متعلق حکم فرمایا, اس کو بہت پیارے انداز میں یا ایہا الناس, اے لوگو, مرد اور عورتیں ساری اس کے اندر آ گئی. اتقو, بچو اللہ کی نافرمانی سے, ڈرو اللہ کی نافرمانی سے. ڈرو, بچنا ہے. کس سے بچنا ہے؟ رب کا لفظ استعمال کیا اللہ تعالیٰ نے. اللہ کے اسماء حسنہ جتنے ہیں اس میں سے رب کا لفظ استعمال کیا, اور رب کے معنی آتے ہیں پالنے والا, پرورش کرنے والا, ہر ضرورت کا خیال کرتے ہوئے تکمیل تک پہنچانے والا. اور یہ اللہ ہی کر سکتے ہیں, اللہ کے علاوہ کوئی پرورش کرنے والا نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی پالنے والا نہیں. ہر انسان کے مزاج کی رعایت کرتے ہوئے اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے والے صرف اللہ ہے. تو یہ لفظ لا کر اشارہ کر دیا کہ جو اللہ اتنے اچھے ہیں کہ تمہیں پالتے ہیں, تمہاری پرورش کرتے ہیں, تمہارا خیال کرتے ہیں, اس کی نافرمانی سے ڈرو. جس کا کھایا ہے تم نے,
क्या उसकी नाफरमानी करोगे? दुनिया में कोई औलाद अगर अपने बाप की नाफरमानी करे तो लोग उस पर थूकेंगे कि जिस बाप ने न सर्दी देखी न गर्मी देखी, तुम्हें पाला और पोसा और बड़ा किया और आज तुम चलने फिरने के काबिल हो गए तो बाप की नाफरमानी करते हो। यहां पर भी यही हाल इशारा किया जा रहा है कि वो अल्लाह जिसने तुमको पाला और कैसे हालात में से निकाल निकाल कर तुमको पाला है, उसकी नाफरमानी से डरो मत, करो उसकी नाफरमानी। और फिर दूसरा मजीद एहसान ये बतलाया कि उस अल्लाह ने तुमको पैदा किया है। कुरान करीम ने इंसान की पैदाइश को मुख्तलिफ अंदाज से बयान किया। कहीं फरमाते हैं अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फ़अदलक, अल्लाह ताला ने तुम्हें बनाया और पैदा करने के साथ पार्ट्स ऑफ बॉडी को बराबर किया। अल्लाह ताला कभी कभी किसी की पार्ट्स ऑफ बॉडी जो होते हैं ना उनको ऊपर नीचे कर देते हैं, आंख टेढ़ी वेढ़ी कर दी, पैर ऊपर नीचे कर दिया, तब पता चलता है कि ये कितनी बड़ी नियामत है। हाँ, कान अगर बहरा हो जाए तब पता चलता है कि कितनी बड़ी दौलत और कितनी बड़ी नियामत है। आंख से मुतालिक देखिए कि अल्लाह ताला ने आंख बनाया, आंख की हिफाजत के लिए क्या क्या चीजें रखी और आंख को दुनिया में देखने के लिए कितनी लाइट की जरूरत है, अल्लाह ने वो हिसाब से लाइट भी रखी। ये अल्लाह का करम है, कितनी नेमत है। अगर हम सर के ना बालों से लेकर पैर के नाखून तक गिनना चाहे तो नहीं गिन सकते। बहुत एहसान है अल्लाह का कि अल्लाह ने ये नेमतें दी, और अल्लाह ने ये नेमतें सबको दी, मुसलमानों को भी दी, गैर मुस्लिमों को भी दी, फरमाबरदारों को भी दी, नाफरमानों को भी दी। सरकारी नेमत है, सबको देता है, पैसे नहीं मांगता। फिर फरमा लदी खलका का फसवा का, तुम्हें पार्ट्स ऑफ बॉडी बराबर दिए और हमने तुमको कैसा संजीदा इंसान बनाया। फादलक फी अय्य सूरति माशा अरक्कबक, अल्लाह फरमाते हैं हमने पैदा तो किया लेकिन जौन सी सूरत में चाहा हमने तुमको ढाला है। एक ही मां के पेट से पैदा हो रहे हैं, चार चार, सात सात, आठ आठ भाई है कितने, लेकिन आप देखो सबकी शक्ल को अल्लाह ताला अलग कर देते हैं। कैसी सबकी शक्ल अलग। और भी कभी कभी तो ये होता है कि एक ही पेट से पैदा होने वाले एक गोरा है तो एक काला है। ऐसा तो नहीं हुआ था कि वो गोरा जो पैदा हुआ अम्मी ने दूध बहुत पी लिया था और ये काला जो पैदा हुआ तो अम्मी ने बैगन ज्यादा खा लिए थे। ये कैसे, किसने पैदा किया, कौन है ये निजाम चलाने वाला, एक ही पेट से पैदा कर रहा है, सबकी शक्लें अलग अलग है। अल्लाह ताला कहते हैं मैं जौन सी शक्ल में चाहूं तुमको तरकीब दे दूं। और कभी कभी कोई शक्ल एक जैसी होती भी है तो कोई ना कोई पहचान अल्लाह सबकी अलग रख देते हैं, जिससे पहचान लिया जाएगा कम से कम साइंस के एतबार से सबके ये हाथ की जो डिजाइन है ये सबकी दुनिया में अलग है, हमको पता नहीं चलता। लेकिन जब सरकारी ऑफिसों में जाते हैं तो ये थम्स और ये अंगूठा लगवाया जाता है, हैं वीजा के लिए जाओ तो वहां पर ये लगवाया जाता है। क्यों? इसलिए कि दुनिया में किसी का एक दूसरे से मैच नहीं खाता, सब अलग है। ये अल्लाह ताला की कुदरत का करिश्मा है। ऐसे ही आंख के अंदर जो कालापन है छोटी, ये इसीलिए तो आंख को भी लगवाते कि भाई आंख लगा कर दिखाओ, तो सबकी आंखों की डिजाइन भी अलग होती है। ये अल्लाह ताला का निजाम है। जरा पैदा करने पर गौर तो करो, एक नापाक कतरे से अल्लाह ताला ने कैसा पैदा किया। हालांकि कतरे तो बहुत से टपकते हैं निकलते हैं, लेकिन सब कतरे से पैदा हो जाए ये भी तो नहीं हो सकता। अल्लाह ताला कहते हम जिसको चाहे उसको हम पैदा करते हैं, तुम नहीं कर सकते। पेट में जब जाता है रहम के अंदर मणि का कतरा और नुतफा जब पेट में जाता है तो फिर उसके बाद कहते हैं कि 40 दिन तक वो घूमता है पूरे बॉडी में, पूरी बॉडी में, मां की पूरी बॉडी में घूमता है और फिर उसके बाद जाकर वो अंदर करार पाता है। तीन चिल्ले गुजरते हैं,
अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्तों को हुक्म होता है, फरिश्ते इंसान की पैदाइश के लिए हाथ पांव सारी चीज़ें तैयार करते हैं, रूह तैयार करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला से एक सवाल पूछते हो फरिश्ते, मुखल्लकतिन औ गैर मुखल्लकतिन, ए अल्लाह इसको जिंदा पैदा करना है या मुर्दा। फरिश्ते पूछते हैं जिंदा पैदा करना है या मुर्दा रखना है इसको, वहां से हुक्म आता है कि मुखल्लकतिन जिंदा पैदा कर दो। फिर पूछते हैं यही मुखल्लकतिन औ गैर मुखल्लकतिन, इसके पार्ट्स ऑफ बॉडी बराबर रखना है या कहीं ऊपर नीचे कर देना है, पार्ट्स कटे हुए पैदा करना है, कैसे पैदा करना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत से पूछ पूछ कर फरिश्ते तैयार करते हैं। इंसान जरा देखे, दुनिया में आए थे तो कैसे, भले चुंके कमजोर दुबले पतले करवट बदलने की हैसियत नहीं थी, कौन सा ऐसा मशीन लगा हुआ था कि हम बहुत जल्दी जवान होते चले गए, मजबूत होते चले गए, कैसे कैसे खिलाया अल्लाह ने, हमारी गिजा माँ के सीने में कैसी रखी, और इधर से बच्चा रोता है और माँ के सीने में कैसे जज्बात तेज हो जाते हैं और दूध आ जाता है, और वो माँ अपने बच्चे को सारी नींद कुर्बान करके, सारी भूख कुर्बान करके अपने मासूम को वो दूध पिलाने के लिए तैयार हो जाती है। जरा निजाम सोचे अपने बड़े होने का, फिर हम धीरे धीरे बड़े होते चले गए। अल्लाह ताला ने पूरे दौर को बयान किया है, बचपन जवानी अधेड़पन बुढ़ापा और मौत के करीब, अल्लाह ताला का सारा निजाम, बचपन से फिर पचपन, और जैसा बचपन में था पचपन में भी वैसा ही हो जाता है, यानी वैसा ही ढीला, फिर कोई हाथ पकड़े, फिर एक जमाना वो भी आ जाता है कि करवट का बदलना भी मुश्किल हो जाता है। इंसान इसी पर गौर करे तो अल्लाह की कुदरत समझ में आ जाएगी कि अल्लाह कैसे कुदरत वाले हैं। खलककुम मिन नफ्सिन वाहिदा, एक जान से यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पैदा किया, और ऊपर बड़ा कमाल ये कर दिया अल्लाह ताला ने कि हजरत आदम की बीवी हजरत हव्वा को उन्हीं से पैदा किया है। अल्लाह ताला ने पसली से पैदा किया। बाद लोग औरतों को ताना देते हैं कि हाँ तू तो पसली से पैदा हुई है ना तो टेढ़ी है। नहीं, ये टेढ़ा होना ये भी बहुत खूबसूरती है, अगर ये बिल्कुल सीधी हो जाए, राबिया बसरिया हो जावे, तो जनाबे वाला टेढ़े करने के लिए तावीज दबवाना पड़ेगा। हाँ ये टेढ़ी है थोड़ी तो ही अच्छी, वरना अगर ये सीधी हो जाए, ये पसली अगर टेढ़ी है, अगर इसको कोई सीधी कर दो तो फिर टेढ़ा करने के लिए डॉक्टर को पैसा देना पड़ेगा। तो औरत में टेढ़ापन बांकपन ये भी अल्लाह ताला का इनाम है, ये ताना नहीं देना चाहिए, ये अल्लाह ताला का निजाम है। इस पर बहुत कुछ बहस की जा सकती है और तकरीर की जा सकती है। खुलासा ये कि अल्लाह ने अपनी कुदरत से हजरत हव्वा को पैदा किया हजरत आदम की पसली से। दुनिया का निजाम कितनी तेजी के साथ चलता रहा। एक दौर वो भी आया कि पूरी दुनिया में हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बद्दुआ से पानी आ गया, पूरी दुनिया डूब गई, जूदी पहाड़ी के ऊपर से पानी जा रहा था, पूरी इंसानियत तबाह। सिर्फ वो लोग जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए, उनको कश्ती में बिठा लिया, वो लोग बच गए। वरना आता है कि तकरीबन 6 महीने तक दुनिया में पानी रहा है, 6 महीने तक दुनिया में पानी रहा है और पहाड़ों के ऊपर से जाता था। अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने का हुक्म दिया था, वो कश्ती बना रहे थे, कश्ती बनाई और जो ईमान लाए उनको सवार कर लिया और वो चली। कहते हैं यहां तक लिखा है कि काबतुल्ला शरीफ के करीब से वो गुजरी, उसने 7 चक्कर भी लगाए उस कश्ती ने, फिर वो पानी अल्लाह के हुक्म से उतर गया, सारे लोग तबाह बर्बाद हो गए। हत्ता कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम का एक बेटा वो भी इसी में डूब गया, क्योंकि वो मुशरिक था, वो ईमान नहीं लाया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने उसको बुलाया कि आजा बेटे, आजा बेटे, अल्लाह तुझे हिफाजत, आज भी आजा, ईमान कबूल कर ले। तो बेटे ने कहा सआवी इला जबली यासिमुनी मिनल मा,
कहा कि मैं अन करीब पहाड़ के पास पहुंच जाऊंगा, पहाड़ मुझे बचाएगा। قال لا عاصم اليوم, ओ बेटा आज कोई नहीं बचा सकता अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ही के कब्जे में, आजा आज भी तो। लेकिन बेटा नहीं आया। हजरत नूह अलैहि सलाम मांगते रहे, फिर तंबीह भी की गई परवरदिगार आलम से कि ऐसे लोगों के मुतालिक दुआएं नहीं किया करते, तंबीह की गई, रोका गया हजरत नूह अलैहि सलाम को। लेकिन हजरत नूह अलैहि सलाम के दूसरे तीन बेटे जो आप पर ईमान लाए थे वो बच गए, और फिर उन बेटों के जरिए से पूरी दुनिया को आबाद किया। मुझे ये बतलाना था कि दुनिया तो खत्म हो गई थी, तबाह हो गई थी, लेकिन अल्लाह ने हजरत नूह अलैहि सलातो व सलाम के तीन बेटे उनकी औलाद को फिर दुनिया में फैलाया और आबाद किया, और आज हम जिसको देख रहे हैं ये हरी भरी दुनिया। इसलिए सेकेंड आदम कहा जाता है हजरत नूह अलैहि सलातो व सलाम को। خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام। देखो ऊपर डरने के लिए कहा तो रब का लफ्ज लाए थे, वहां पर वही लफ्ज मुनासिब था। कुरान करीम डिक्शनरी जो यूज करता है, जो वर्ड्स यूज करता है जिस जगह पर भी, उसके लायक वही चीज होती है। एक ही आयत में दो लफ्ज, एक तो रब का लफ्ज और एक अल्लाह। वहां डरना है तो डरना कोई अजाब दिखाकर, डंडा दिखाकर नहीं डरने के लिए कहा गया, बल्कि एहसान याद दिलाकर कि डरो उस अल्लाह से, नाफरमानी से बचो उस अल्लाह की नाफरमानी से, जो अल्लाह क्या करते हैं तुमको पालते हैं। ये तरगीबी है। एक तो एक डंडा लेके सर पे खड़ो जा, बात मानता है कि नहीं उसमें, और ये कि बेटा तू कितना अच्छा आदमी है, माँ जब कहती है बेटा तेरे अब्बू आपके लिए ऐसा करते ऐसा करते, आप उनकी नाफरमानी करते हो, बेटा फौरन बात मानने के लिए तैयार हो जाता है। अभी यहां पर अल्लाह की अजमत और अल्लाह की शान को सामने रखकर लोगों को डराता है। लोग, इंसान डराता है दूसरों को। अपना हक किसी से लेना हो तो क्या कहते हैं, भाई तू अल्लाह से डरता है कि नहीं, यानी अल्लाह बड़े जलालत वाले, अल्लाह जलाल वाले हैं, जल जलाल हुए वो। तो इंसान जब देखा कि कोर्ट से भी थक गया, सब लोगों से बिल्कुल आजीज आ गया, तो अब क्या कहता है, अल्लाह से डर और मेरा हिस्सा दे दे, मेरा भाग दे दे, मेरा जो मेरा मुकर्रर है वो मुझे दे दे। डर अल्लाह से, उसको डराया जा रहा है कि जब तुझे लेना होता है तो लोगों को अल्लाह से डराता है, तो देने के वक्त भी अल्लाह से डर। ये इंसान का बड़ा अजीब मामला है कि इंसान लोगों से हक लेने का होता है तो अल्लाह आता है नजर उसको, और जब अल्लाह देना आता है लोगों का उस वक्त तो वो अल्लाह को भूल जाता है। वो भूल जाता है इस बात को कि वो अल्लाह के नाम से मैंने सवाल किया था, कयामत के दिन मुझे जवाब देना पड़ेगा। ये इंसान का मिजाज है बड़ा। अल्लाह उसको डरा रहे हैं, वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसालूना बिही वल अरहाम, और रिश्तेदारी को डराया वो भी इसी के साथ। इसीलिए निकाह के खुतबे के अंदर ये आयत पाक रखी गई जो मसनून है कि और रिश्तेदारी के तोड़ने के मामले में अल्लाह से डरो। अरहाम ये बहुवचन और ये जमा का लफ्ज है। अरहाम यानि रहम, रहम उस जगह को कहते हैं जिसको हमारी जबान में बच्चेदानी कहते हैं, जिसमें बच्चा ठहरता है हमल करार पाने के बाद, बच्चा जिसमें पेट में रहता है उसको रहम कहते हैं। इसी वजह से सिला के माने जोड़ना, यानि रिश्तेदारी जोड़ना, और रिश्तेदारी तोड़ने को कता रहमी कहते हैं। कता के माने काटना, रिश्तेदारी को काटना, तूने रहम को काट दिया, यानी इंसान कितना बड़ा मुजरिम है ये बतलाया जा रहा। खैर मेरे भाइयों, गुज़श्ता कल भी मैंने आपके सामने रिश्तेदारी जोड़ने के मुतालिक बातें कही थी। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रजी अल्लाह तआला बड़े जलील कदर सहाबी है, पहले तौरात के बड़े आलिम थे। जब पता चला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए तो फिर ये आपके पास मदीना मुनव्वरा में हाजिर हुए और ईमान भी ले आए।
عبداللہ بن السلام فرماتے ہیں کہ میں جب سب سے پہلی ملاقات کے لیے مسجد شریف میں پہنچا اور آپ کی زبان اقدس سے میں نے جو روایت اور جو حدیث سنی، جو تعلیم سنی میں نے، وہ یہ تھا، ایوہ الناس افشو السلام، او لوگو سلام کو رواج دو، سلام کو پھیلاؤ، یعنی سلام کی ترغیب دے رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، افشو السلام، وصل الارحام، اور رشتہ داری کو جوڑو. پہلے تو کہا سلام کرو، واطعم الطعام، کھلاؤ لوگوں کو کھانا کھلاؤ، واطعم الطعام، وصل الارحام، اور رشتہ داری کو جوڑو. کتنی تاکید فرما رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، رشتہ داری کو جوڑو. پھر فرمایا وصلوا باللیل، اور راتوں کو نماز پڑھو، یعنی تہجد کی عادت ڈالو. کس کب پڑھیں؟ کہا جبکہ والناس نیام، جبکہ لوگ سوئے ہوں. ساری دنیا کی کورٹ اور کچہری بند ہوتی ہے، اس رب کی کچہری کھلتی ہے. اللہ کا عجیب نظام ہے. بہت پسند ہے تہجد کی نماز. کتنے لوگ یہ کہتے ہیں کہ تہجد ادا کرنا چاہتا ہوں، اٹھنا چاہتا ہوں، لیکن اٹھاتا نہیں ہے. علماء نے اور بزرگوں نے لکھا ہے کہ تم اپنے دین کے اعمال کو، ڈے کے اعمال کو سنوار لو، رات کے اعمال اللہ سنوار دیں گے. دین کے اندر نماز کی، توبہ کی، استغفار کی عادت ڈالو، قرآن کی تلاوت کی عادت ڈالو، نماز دین کی فرض نمازیں وقت کے اوپر جماعت کے ساتھ پڑھو، اللہ تہجد میں آنکھ کھلوا دیں گے. الارم رکھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، یا رکھ بھی دیا تو فوراً آنکھ کھل جائے گی، ورنہ تو کتنے الارم پہ الارم بج جائے، اس کے رام رام بج جاتے ہیں، یہ نہیں اٹھ پاتا. اس لیے بہتر چیز یہ کہ دین کے اعمال کو، صبح کے اعمال کو، دوپہر کے اعمال کو سنوار لو، رات کے اعمال کو اللہ سنوار دیں گے. اور یہ مانگنے سے بھی آتا ہے، مانگو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے. تو چار عمل بتلائے، پہلے تو افشو السلام، سلام کرو، واطعم الطعام، غریبوں کو، محتاجوں کو، ضرورت مندوں کو کھانا بھی کھلاؤ، وصل الارحام، رشتہ داریوں کو جوڑو، وصلوا باللیل، اور راتوں کو نماز ادا کرو، والناس نیام، جبکہ لوگ سوئے ہوئے ہوں. کس قدر عجیب بات. اسی لیے رشتہ داری جوڑنے پر اور ایک بات فرمائی، دیکھو بہت کام کی، سب خوش ہو جائیں گے. جو آدمی یہ چاہتا ہو کہ اس کی عمر میں برکت ہو، اور جو یہ چاہتا ہو کہ اس کے رزق میں برکت ہو، تو اس کو چاہیے کہ رشتہ داری جوڑے. اب دیکھیے رزق کے لیے، دکان چلنے کے لیے کیسے کیسے تعویذ بد. اگر میں آج یہ کہہ دوں کہ میرے پاس ایک بہت اچھا وظیفہ ہے، بہت اچھا میرے پاس ایک تعویذ ہے، تمہارے عمر میں بھی برکت ہوگی اور انشاءاللہ تمہارے خوب کاروبار بھی چلے گا، مجھے رات کو سونے بھی نہیں دیں گے شاید. کہ نقش دے دو، تعویذ دے دو، وہ وظیفہ ہم کو بتلا دو. یہ تو کس نے بتلا؟ اور مولانا جو دے رہا ہے اس میں تو بالکل کوئی گارنٹی نہیں ہے، کوئی گارنٹی نہیں ہے. اس لیے میں تو کہا کرتا ہوں سامنے والے کا تعویذ وہاں تک اثر ہی نہیں کرے گا جب تک کہ تم اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کرو گے. اگر تم اپنے گناہوں سے، کیوی غلطیوں سے معافی مانگو گے، توبہ کرو گے، تو پھر چھوٹا سا وظیفہ بھی بہت فائدہ کرے گا. ورنہ آپ دیکھتے ہیں کہ کتنے تعویذ کی دکان چلانے والے چلا رہے ہیں، لوگوں کی چل رہی ہے، اور لوگ کتنا لٹکاتے بھی ہیں، دباتے بھی ہیں، چپکاتے بھی ہیں، نہاتے واتے سب کچھ، لیکن کچھ تکلیف دور نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں پر گناہ بھی تو جاری ہے. پہلے گناہ کو بند کر لے، پہلے توبہ کر لے، پھر دیکھو اللہ کیسے راستے شروع فرما دیں گے. تو اللہ کے نبی نے دو چیزیں بتائی کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے رزق میں برکت ہو، حدیث شریف ہے، مشکات شریف کی روایت ہے، اور تم یہ بھی چاہتے ہو کہ تمہارے رزق میں برکت ہو، تمہاری عمر میں اضافہ ہو، تو پھر تم کو چاہیے کہ رشتہ داری کو جوڑو. کتنی آسان بات ہے. آج اللہ کے نبی اس قدر توجہ دلا رہے رشتہ داری پر، جوڑنے پر، اور ہم باتوں باتوں پر رشتہ داریوں کو توڑ لیتے ہیں.
जरा जरा सी बात पे नाराज हो जाते हैं, बाप से, बेटे से, औलाद से, भाई बहनों से। असल में झगड़े का बाइस यहां पर यह है, सब हक लेने के मूड में है कि मेरा हक दे। अरे तेरे ऊपर जितना हक है वो हक देने की पोजीशन में आ जाओ, कभी झगड़ा नहीं होगा। हमारे हजरत मुफ्ती अहमद साहब खानपुरी दामत बरकातुल आलिया, अल्लाह उनको सेहत और आफियत के साथ आपके साए को तादेर हम पर कायम और दाइम रखे, हजरत ने बड़ी अजीब बात फरमाई कि भाइयों तुम अपने हक देने की पोजीशन में आ जाओ, हक लेने की पोजीशन से निकल जाओ तो कभी झगड़ा नहीं होगा, कोई जगह झगड़ा नहीं होगा। इतना सोच लो कि मेरे अल्लाह ने मुझे जिम्मेदारी डाली है, मेरे ऊपर हक है जो मैं लोगों के हक अदा करूं। और कयामत के दिन अल्लाह ये सवाल जरूर करेंगे, कौन सा सवाल करेंगे कि तेरे ऊपर हक था तूने अदा किया कि नहीं किया, ये सवाल होगा। लेकिन ये सवाल नहीं होगा कि तुमने हक लिया था कि नहीं लिया था, हक लिया था या नहीं लिया था, ये सवाल नहीं होगा। ये होगा बल्कि दुआ ये करो कि अल्लाह जो मेरे हक अदा नहीं करते मुझे उनको माफ कर देने की तौफीक अता फरमा। फिर देखो, फिर देखो, ये दिल जब बनेगा तब जाकर, वरना हम लोग तो जरा एक एक पाई छोड़ने को तैयार नहीं, एक एक पाई छोड़ने को तैयार नहीं। अगर विरसे का मामला है, जब कभी कभी सुनते हैं ना, तो हम तो ऐसी जगहों पर बैठे हैं कि रोजाना का कोई नीत ना झगड़ा आता है, अच्छे अच्छे लोग, दीन के काम में लगे हुए लोग, नमाजी लोग, लेकिन जब माल अपने पास जो कब्जे में है वो विरसे के अंदर अगर देने की नौबत आती है, सगी बहन को तो देने के लिए तैयार नहीं, सगी बहन को देने के लिए तैयार नहीं, जबकि देख भी रहा है कि बहन और भांजे बेचारे भूखे मर रहे हैं, परेशान आले, उनको खाने का वक्त मैसर नहीं आ रहा है, लेकिन ये अपनी बिल्डिंग पे बिल्डिंग बना रहा है। और सीधा जवाब ये दे देता है कि जब बहन की शादी हुई थी तो अब्बा ने उसके ऊपर खर्च कर दिया था। कितना बेतुका जवाब कि बहन की शादी हुई थी जब अब्बा ने खर्च कर दिया था। हम उनसे पूछते हैं कि आपकी शादी कहां हुई थी, आपकी शादी में किसने खर्च किया था, आपकी शादी में भी तो अब्बा ने खर्च किया था, या कोई जकात फंड में कहीं खर्च हुआ था, या सनीचर बाजार के अंदर, ऐसे बाजार लगते ना इंडिया में, सनीचर इतवार बाजार यहां भी लगता है, तो ऐसे वो बाजारों के अंदर जहां चीजें सस्ती मिलती थी, तो क्या तेरे अब्बा ने तेरी शादी वो सस्ते बाजार में की थी। जब बहन के ऊपर शादी में खर्च कर लिया तो अब जब तेरे कानून के मुताबिक बहन का हक नहीं है तो तेरी शादी में भी अब्बा ने खर्च किया था, बल्कि ज्यादा किया था, तो अब बाप के माल में तेरा भी तो हिस्सा नहीं है, दे दे मस्जिद के अंदर, जमा करवा दे मदरसा में। अजीब लोग हैं, बस अब्बा ने मुझे कहा था, अब्बा ने कब कहा था, कोई नहीं था, मैं और अब्बा अकेले थे। शाबाश मेरे प्यारे, क्या मैं और अब्बा अकेले थे और अब्बा ने मुझसे कहा, तो छोटी बात होती तो तू दौड़ के भी किसी को बुलाता कि भाई सब सुनो अब्बा मेरे मुतालिक क्या कह रहे हैं, वो तो मैं अब्बा के पैर दबा रहा था, तो अब्बा के पैर तो अम्मी ने बरसों दबाए हैं, उसने तेल भी लगाया, उसने दवाएं भी पिलाई, तो उस वक्त अब्बा ने उठा के अम्मी को नहीं दे दिया, और तू ही नवाई का नूर मोहम्मद है। ये अजीब, इस तरीके से मेरा अब्बा से बहुत गहरा ताल्लुक था, मेरे घर में रहते थे। क्या जवाब देता है कि सब भाई अलग अलग, मैंने अब्बा को रखा अपने घर के अंदर, मैंने रखा। अच्छा तूने रखा तो अब्बा पर एहसान किया, बाप का एहसान है कि तेरे साथ घर में रहा वो। अल्लाह ने ये तौफीक दी, अल्लाह ने ये तौफीक दी कि सबके हिस्से में दौलत आई, तेरे हिस्से में मां और बाप आए। मां और बाप जन्नत और जन्नत का दरवाजा, दुआओं का दरवाजा, कबूलियत का। आज तूने खिदमत की थी तो एहसान का बदला, उनका माल जो था वो तूने ले लिया।
अच्छा अब्बा ने साइन की, ऐसे ऐसे अकलमंद आते हैं, अब्बा ने पेपर पे भी लिख दिया, कहाँ लिखा बताओ, तो अब्बा के अंगूठे पड़े हुए हैं, अब्बा तो लिखना जानते थे, साइन क्यों नहीं की। अब तो वो बेचारा अब्बा जब सकरात में हुआ, बल्कि ऐसा भी देखा गया कि रूह कब्ज हो गई और वो पेड तैयार रखा था, लिया और कागज पे दबवा दिया। ऐसे लोगों को भी देखा, इतने गिरे हुए लोगों को भी देखा, इंतजार कर रहे थे बाप के तकिए के नीचे, गद्दे के नीचे वो पेड़ और वो तैयार रखा, उस मरे हुए बाप का साइन इस तरीके से ली। आज आप हराम का दबाकर इस तरीके से खा लोगे तो क्या कल परवरदिगार के यहां जाना नहीं, जाना नहीं है। गालिबन मैंने इससे पहले सुनाया था, एक मरतबा में इमामत के दौरान एक जगह बैठा हुआ था, एक जवान आया और कहा मौलाना आपके साथ एक प्राइवेट बात करनी है। मैंने कहा बेटा यहीं बात कर ले। कहा नहीं प्राइवेट बात करनी है। मैंने कहा चल। कहा मैंने कहा बतलाओ। कहा कि आपका नाम बहुत सुना है। मैंने कहा किस चीज़ में नाम सुना है। तो कहा कि हम लोग बहुत परेशान है, धंधा ठप हो गया तो किसी ने कहा वहाँ जाओ वो कोई अच्छे तावीज़ देंगे। मैंने कहा बेटा रॉन्ग नंबर लगा है, गलत नंबर लगा है, यहाँ ये काम नहीं होता। लेकिन इतना ज़रूर है कि ये बीमारी पैदा कहाँ से हुई, मैं भी सर्जन हूँ, ऑपरेशन अभी ज़रूर कर लेता हूँ, बैठ जा बेटा। मैंने कहा ये बतलाइए कि मेरे से पहले कितनी जगह पर जाकर आए आप। वो बेचारा कहने लगा फला जगह गया, फला जगह गया। और मैंने क्या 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 तेरे पास चार रस्तों पे छुड़वाया करवाया। तो कहने लगा कि वो शॉक्स वाले कबूतर छुड़वाए। मैंने कहा यार ये तो मैंने पहली मरतबा सुना। कहा जिसके पूरे बालों बाल हो गए पैर पर उसको शॉक्स वाला, और वो 10,000 रुपये का एक, वो भी 15 साल पहले की बात बतला रहा हूँ, 20 साल पहले की, 10,000 रुपये का कबूतर। मैंने कहा बेटा भैंस या कबूतर। तो कहा नहीं कबूतर। मैंने कहा 20,000 के कबूतर छुड़वा दिए या जो भी कुछ किया तो 20 रुपये भी इनकम में आए नहीं आए। पता चला गड़बड़ कहीं और हो रही है। मैंने कहा क्या हुआ, किसने तुम जिसके पास तावीज लेने गए उन्होंने क्या कह दिया। कहा उन्होंने इतना कहा कि तुम्हारे करीबी रिश्तेदार ने कर दिया है। मैंने कहा यही करीबी रिश्तेदार ही कमबख्त फुर्सत में बैठे हुए हैं, ये लोग बैठे हुए, सबको यही सबक पढ़ाया जा रहा है। सब सुनो, सबको अंदर बहुत से लोग गए होंगे, सबको यही कहा गया होगा तुम्हारे बहुत करीब के रिश्तेदार ने कर दिया। क्या पागल, रिश्तेदारों में लड़वाने के धंधे कर रहे। लेकिन अगर कर दिया तो क्यों कर दिया। मैंने कहा वो जवाब दे किसने किया है। तो क्या हमको हमारी फूफी ने। मैंने कहा बचपन में फूफी ने पाला है। कहा हाँ, फूफी की गोद में बैठ के खाए। झगड़ा कब से शुरू हुआ है। फूफी की शादी के बाद, दादा के इंतकाल के बाद। मैंने कहा अब्बा ने विरसा नहीं दिया। तो वो हमारे अब्बा कहते हैं कि इसकी शादी में तो सब वही खर्च कर दिया था दादा ने। मैंने कहा तेरे अब्बा की शादी कहाँ हुई थी बेटा, तेरे अब्बा की शादी कहाँ हुई थी। ये सब छोड़ो, एक जो तुम्हारे अब्बा को कहो अभी भी कि जो विरसा है फूफी का पूरा दो, और दूसरा तुमने इंटरेस्ट वाली जो लोन ली है वो लोन जल्दी से निकालो, घर में से अदा करो। ये इंटरेस्ट का जो माम पैसा आया तुम्हारे यहां, और तुम्हारी फूफी को तुम्हारे अब्बा ने विरसा नहीं दिया, ये उसकी नहुसत है। कोई पर फुर्सत में नहीं बैठा हुआ है कि तुमको कर दे। ये इंसान इतना एक अपने रिश्तेदारों से डरा हुआ है, बस ये डरा दिया जाता है कि करीब के रिश्तेदारों ने। मेरे जैसा आदमी चालू होता है तो पूछ लेता है बातों बातों में, झगड़ा है कोई से, कोई से तकलीफ है, कोई से नाराजगी है। अब आप तो बोले होते 15-20 सवाल के अंदर बोल देते हैं, फिर हम भी आधे घंटे के बाद यू टर्न लेकर आते हैं और फिर बतलाते हैं कि हाँ आपको बहुत करीब के रिश्तेदार ने कर दिया। क्या कर दिया है वो पूछने की जरूरत नहीं, तुमको अच्छे होने से अच्छे होने का है ना, तो बस आ जाओ, तुम बहुत अच्छी जगह पर आए हो, वरना नहीं आते तो, नहीं आते तो कहाँ जाते, मर जाते। कब्रिस्तान में जो सब आबाद है वो वही लोग हैं जो ये मौलाना के पास नहीं आए थे। जरा समझने की चीज है, हम कुरान की तिलावत को भूल गए, वज़ाइफ को भूल गए, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मसनून दुआओं को हम भूल गए,
और फिर ये सारे सवालात। तो ये जो मैं अर्ज कर रहा था आपसे, हमारी बात चल रही थी रिश्तेदारी जोड़ने के ऊपर, कुरान की आज के पारे की पहली आयत, या अय्युहन्नास اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام। रिश्तेदारी के मामले में बहुत चौकन्ना फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने। कयामत के दिन भी सबसे ज्यादा पहले जो झगड़ा आएगा वो मियां बीवी का आएगा झगड़ा, और वो यही बीवी शिकायत करेगी कि मर्द ने मेरा हक अदा नहीं किया, और मर्द शिकायत करेगा कि बीवी ने मेरा हक अदा नहीं किया। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मैदान महशर आए, कयामत आए, उससे पहले पहले वो लोगों जहां रुपया नहीं होगा, जहां पैसा नहीं होगा, जहां पर क्या होगा, क्या चलेगा, जहां पर नेकियां चलेगी, तुम्हारी नेकियां दे दी जाएगी, वो वक्त आए उससे पहले माफी मांग लो, माफ करा लो। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पूछा, ओ लोगो मुफलिस कौन है, गरीब कौन है? साहबा ने कहा जिसको खाना पीना ना मिले वो मुफलिस और वो गरीब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाया कि नहीं, वो आदमी जो कयामत के दिन बहुत सी नेकियां लेकर आएगा, सुन लो ये हम सबको सुनना है, वो आदमी जो कयामत के दिन बहुत सी नेकियां लेकर आएगा, लेकिन उसके सामने हक मांगने वाले आ जाएंगे। कोई कहेगा या अल्लाह इसने मेरी पीठ पीछे मेरी बुराई की थी, ए अल्लाह मेरे से जो गुनाह हो गया था, जो गलती हो गई थी, इसने पीठ पीछे लोगों को कहता रहा, ए अल्लाह मेरी इज्जत को उछाला था, ए अल्लाह मेरा विरसा नहीं दिया था, ए अल्लाह मेरे पैसे दबा दिए थे, कानूनी गवर्नमेंट के चाल चलकर मेरी जमीन और मकान दबा दिया था, ये कहेंगे। अल्लाह कहेंगे कोई फिक्र की बात नहीं है, चलो भाई ये सब किया था, लो इसकी नेकियां लेते जाओ, इसकी नेकियां लेते जाओ, इसके नाम आमाल में से नेकियां सारी खत्म हो जाएगी। बाद रिवायत से पता चलता है जब नेकियां खत्म हो जाएगी तो इधर वालों के गुनाह इधर भेज दिए जाएंगे, एक तो अपने बर्दाश्त करने की नहीं होगी और दूसरों के गुनाह। हाँ लेकिन एक बात जरूर याद रखें कि गुनाह भी अगर खत्म हो जाए तो अब क्या दिया जाएगा, ईमान नहीं दिया जाएगा। ईमान इतनी बड़ी दौलत है कि नेकियां दे दी जाएगी, गुनाह इधर के उधर आ जाएंगे, लेकिन अल्लाह ईमान नहीं देंगे किसी का, ईमान बच जाएगा। जब बच जाएगा तो इंशाल्लाह कामयाबी भी होगी, इसलिए ईमान को बनाने की मेहनतें करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम रिश्तेदारों में मोहब्बत नसीब फरमाए, हमको हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ये जो बातें कही गई सबसे पहले मुझे भी और आप हजरात को भी अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے اللہ خطاؤں سے درگزر فرما دیجئے اللہ گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیجئے اے اللہ مرنے سے پہلے پہلے موت سے پہلے پہلے جن جن لوگوں کے حق ہمارے ذمے ہیں وہ ادا کر دینے کی توفیق عطا فرما اس ادا کرنے میں آپ مدد فرما دیجئے اے اللہ ہم اپنی اولاد کو کھلا دیں گے مکان بنا کے ان کو رہنے دیں گے اے اللہ وہ لوگ تو مزے اڑائیں گے ہم کو اپنی قبر میں جواب دینا ہے یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ رشتہ داروں اور ماتحتوں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما حقوق ادا کرنے میں ہمارے مددگار بن جائیے ہمیں مددگار بن جائیے ہم اے اللہ ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرما ہمیں انسانیت نصیب فرما ہمیں شرافت نصیب فرما معاف کر دیجئے اللہ
अल्लाह मुआफ फरमा दीजिए। अल्लाह अल्लाह हमारे रोज़ों को कबूल फरमा। ए अल्लाह रोज़े की अदायगी में मदद फरमाइए। ए अल्लाह हमें हिम्मत और कुव्वत अता फरमाइए। ए अल्लाह ए अल्लाह ए अल्लाह हमारे कर्जे अदा करवा दीजिए। तरावी को अदा करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह तेरे कितने बंदे अंदर ऐसे बैठे हैं जो कई बरसों से दवाएं खा रहे हैं, बीमार है, लेकिन फिर भी वो शुक्र अदा करते हैं कि शुक्र है अल्लाह आपका कि आप दवा खिलाकर भी शिफा देते हैं। तेरे बंदे नाशुक्री नहीं करते, रोते नहीं हैं। कितने अच्छे बंदे हैं अल्लाह, अल्लाह तूने कितने अच्छे बंदों को बनाया है। बरसों से दवाएं इस्तेमाल कर रहे हैं और जी रहे हैं, लेकिन तेरे रोजे भी रखते हैं, तेरी नमाजें भी अदा करते हैं। एक वो लोग भी है जो हट्टे कट्टे पर कुछ नहीं करते, लेकिन ये तेरे कितने अच्छे बंदे। ए अल्लाह आप दवाओं के मोहताज नहीं है, आप इलाज मुआलजे के मोहताज नहीं है। महज अपने फजलो करम से, महज अपने फजलो करम से हम सब बीमारों को शिफाए कुल्ली नसीब फरमा, शिफाए कामिल आजिला दाइमा नसीब फरमा। तेरे कितने बंदे उमराह के लिए निकल गए हैं, उनको सही सालिम मंजिल पर पहुंचा कर वहां की बरकतों से नवाज दीजिए। कितने रास्ते में हैं, उनको सही सलामत सफर की सऊबतों से बचाकर पहुंचा दीजिए। ए अल्लाह उमरा और हज का सफर अब आसान कर दीजिए। ए अल्लाह दुनिया के हालात को देख कर लगता है कि अब गरीबों का मुकद्दर नहीं है। ए अल्लाह लेकिन आप पैसों और अजबाब के मोहताज नहीं है। ए अल्लाह हम सबको बार बार का उमरा और हज नसीब फरमाइए, मकबूल और मबरूर नसीब फरमाइए। हमारी औलाद को हमारी आंखों की ठंडक बना। हमारे माँ बाप जा चुके हैं तो मगफिरत फरमा, जिंदा है तो उनकी उम्रों में आफियत सेहत के साथ बरकत अता फरमा। जो जैसा बीमार है इस मजमे में, अगर आंख का बीमार है, ए अल्लाह ए बसीर व खबीर तू उसके आंखों में शिफा अता फरमा दे। ए अल्लाह जो डायबिटीज के परेशान है, किडनी से बेचैन और परेशान है, उन सबको भी शिफा अता फरमा। हार्ट के मरीजों के दिल को मजबूत नसीब फरमा, दर्द के मरीजों के दर्द को दूर फरमा। जिस तरीके के बीमार हो उनको शिफाए कुल्ली नसीब फरमा। दुआओं को रद्द फरमाइए, कबूल फरमा लीजिए। जज़ल्लाहु अन्ना नबीयना मुहम्मदन मा हुवा अहलु सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।